ऑर्डर न कर रही है इसको। अभी 2 स्टॉक खाली हैं, 2-3 स्टॉक उसके खाली हैं। इक्कीस का ही तो होता है ना डाया। और मैंने 21 तक करा है ना। वो जो वो वाला छोटा वाला है ना, वो 22 का है, 22.6 का है। हाँ काट तो रही है। और वो काटेगी ना, वो 25 का है। तो अभी कट रहा है। मेरे करने के बाद तुम बनना थ्रेडिंग की बनी है, थ्रेडिंग के मेरे कॉलेज सबसे मेन काम है इसका। रेडिंग तो अपने आप चलता रहेगा ना। हाँ आपको बता दो धीरे नहीं, अब मैं तो हटा दूंगा, लेकिन जब ये पीछे आएगी ना तब मेंटेनेंस तो करना पड़ेगा मेरे भाई। टूल चेंज होगा ना, फिर उस पर ध्यान रखो। तभी तो कह रहा हूँ। पीछे आएगी मशीन के पास से कभी मत होता है काम मतलब कुछ नहीं पता कब क्या कर रहा है। पीछे से बना जाए वहाँ से नहीं बनेगी, बन जाएगी ना, खोलना पड़ेगा वो। बोलने जाए। अरे कुछ नहीं होगा यार मशीन के अंदर घुस जाए, अंदर से बना रहा है यार, तो वीडियो तो बना रही वहाँ बैठ जाएगा खुद में। और जो बच्चा अंदर जाए पीट रहे यहाँ पे। मैनुअल प्रोग्राम बनाया मैंने कुछ ना बनाओ। मैंने इसे सर से रेडियस का पूछा, मैं कल बना रहा था, मैंने सारे प्रोग्राम बना के वो रेडियस समझ के ट्रेडिंग का पूछना है। फिनिशिंग कटा क्या है, कैसी आवाज़ आ रही ना, कैसी आवाज़ आ रही ना, मतलब अरे ना यार जैसे पूछा था शुरू से मतलब स्टार्टिंग वाला डांस था ना, दोनों स्टार्टिंग पीछे बैठे कैमरा टूट जाएंगे वो दिख रहे हैं। पीछे तो नहीं, पहले उन्हीं पोजीशन में आएगी कभी तो चेंज हुआ तो ये इसका लग गया फिनिशिंग कर। ये लेके मिलते हैं क्या करें, अलाउंस छोड़ा ना लेके क्या लोगे पीछे। ओए ऑन रखिए रे, कैमरा ऑन रख। अभी टूल चेंज हो रहा है, तू पूरी वीडियो बना मुझे दी, मैं भी डाल दूँगा। हाँ सर वो फील्ड में पीले अलग आराम से चला रहा है। ग्रूविंग करेगा। उनके लिए grooving फील्ड पे है ना। आराम से करते हैं। ग्रूविंग प्रोसेस। सर को इधर भेजो। कैमरा तो अच्छा है इसका बस। 5 सैमसंग के मैं कैमरे में 5 मेगापिक्सल है मालूम है? हाँ हाँ चल ठीक है। मतलब बहुत 5 है तब इतना है मालूम है। पता है क्या मेरे को हुआ देखने करेगा उस दिन? पता है क्या हुआ, बताता हूँ। उस दिन क्या हुआ, मैं ऐसे वीडियो बना रहा था। हो गया अब डायरेक्ट इस पे था 26